सर्दियों में सर्दी खांसी होना तो आम बात है, पर मैं आज आपको एक ऐसा शॉट बताऊंगी जिससे आपकी सर्दी खांसी छूमंतर हो जाएगी। हम इसके लिए लेना है अदरक, कच्ची हल्दी और आंवला, और तीनों चीज़ों को अच्छे से ग्रेट करने के बाद हम इसमें डालेंगे 2 कप पानी और इसे 1 बॉईल आने तक पकाएंगे। जब इसमें 1 बॉईल आ जाएगा तो हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च और फिर से थोड़ा पकाएंगे, और बस हम इसमें डालेंगे लास्ट में हनी। मैंने इसे अपने बेटे सनी को दी थी और उसकी खांसी एक शॉट के बाद ही एकदम ठीक हो गई थी, तो आप भी एक बार इसे ट्राई ज़रूर करना।